स्टेबलाइज कर देगा मार्केट, लेकिन बहुत ज़्यादा भी पहले के अब मतलब गिरा देगा कुछ ही नहीं। 24,303 रुपया हो गया। कौन हमारा पैसा जीरो नहीं होगा। 24,300 है ना, कितना चल रहा है? 24,300 है ना आपका राजा भाई। अभी अब कॉल 300 हुआ है ना, कॉल चलेगा। वही तो रुक गया है ना। 24,200 है ना, आ जाएगा। कितना रेट लग कर दें? लगभग 100 रुपया है कितना भी? 99। अब कहाँ घाटा आपका है? बनता है लेकिन आज जो है ना, आज आपका शाही पनीर जो बनाया है, हाँ वो है, आपको बनाएगा जरूर। ये 55 है, एक 500 नुकसान हो रहा है। हाँ हाँ, तो पूरे चल रहा था, हम तो निकल गए ना, हम 50 रुपया तो निकल गए हमसे। तो लेकिन यही उम्मीद करते हैं कि कॉल चलता है। चलेगा तो जरूर, इसको भरोसा हमको भी है, इसीलिए कि मार्केट कितना गिरा रहा है ना, लास्ट में कॉल चलना चाहिए। 3:10 में चले, अभी 3:08 हुआ है।